फैक्ट नंबर 1, पानी की मिकदार कभी कम नहीं होती। जमीन पर मौजूद पानी अरबों साल पुराना है और इसकी कुल मिकदार कभी तब्दील नहीं होती। फैक्ट नंबर 2, बिल्लियों की नाक के निशानात इंसान के फिंगरप्रिंट की तरह मुनफरिद होते हैं और हर बिल्ली की नाक मुख्तलिफ होती है। फैक्ट नंबर 3, कोआला के फिंगरप्रिंट्स इंसानी फिंगरप्रिंट्स जैसे होते हैं और बाज़ औक़ात ये जुर्म के मकामात पर DNA तज्ज़िये को भी उलझा देते हैं। फैक्ट नंबर 4, वेनस सैयारे पर एक दिन ज़मीन के 243 दिनों के बराबर होता है, यानी वहाँ एक साल से ज़्यादा तवील दिन होता है। फैक्ट नंबर 5, शहद की मक्खियों के पास 5 आंखें होती हैं, जिनमें से 3 ऊपर और 2 बड़ी आंखें सामने होती हैं।